अब जो ये देख रहे हो पानी के बहाव, सो नारायणी खोला जो नेपाल से बहते हुए पानी इंडिया की तरफ ये जाते हैं। तो देखिए एक दिन इतना पानी जा रहा है इंडिया में। मैं छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ आप लोग के लिए दिखाने के लिए। देखिए जैसे लग रहा है कि पुल से बाहर आ जाएगा पानी, कितना है। तो यहाँ से होते हुए नेपाल से होते हुए इंडिया की तरफ बढ़ रहा है। नारायणी खोला बोलते हैं इसको। तो देखिए कितना पानी है। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। ओके, ये नेपाल से पानी होते हुए इंडिया जा रहे हैं। नारायणी खोला बोलते हैं इसको, त्रिवेणी नारायणी खोला इसके नाम है। सही है।